भारत में सबसे ज्यादा जान लेने वाली दो ऐसी सांप जिसे मौत का दूसरा नाम भी कहा जाता है। नंबर 1, देखो इसका नाम है कॉमन क्रैब, जिसे भारत के लोग भली भांति जानते होंगे क्योंकि ये भारत के लगभग सभी ग्रामीण इलाकों में पाए जाते हैं। और ये सांप भारत में सबसे ज्यादा जान लेने वालों में से एक है क्योंकि ये खास करके सोते हुए इंसानों को ज्यादा डसते हैं और इसका डसा हुआ ज्यादा दर्द भी नहीं करता, जिस वजह से काफी देर बाद पता चलता और तब तक काफी देर हो गई होती है। नंबर 2, देखो ये है इंडियन कोबरा और ये भी उतना ही खतरनाक है जितना कि कॉमन क्रैब है। बस फर्क इतना कि कॉमन क्रैब खास करके सोते हुए व्यक्ति को डसता है और ये चलते फिरते व्यक्ति को डस लेता है और ये काफी फुर्तीला और एक्टिव सांप होता है, जिस वजह से लोगों की नजर इस पर जल्दी पड़ जाती है और लोग सतर्क